Shivani in the center, yeah. Shiva. Supporting I Swear and our wonderful team of I Swear, Aslam Khan, the director, our superstar Simba Nagpal, and Shekhawat, our beautiful heroine. I think it's all fallen into place very beautifully. मेरा काम था मैंने गाना बनाया और मुझे एक ऐसा गाना बनाना था विच वॉज वेरी रिलेटेबल, क्योंकि यू नो लोग आजकल बहुत सीरियस गानों से हम थोड़े से थक चुके हैं और एंड वी गॉन थ्रू वेरी ट्राइंग एंड चैलेंजिंग टाइम्स. अब हमें डांस करना है, हमें मजे करने हैं, हमें सेलिब्रेट करना है. वी वॉन्ट कम बैक टू लाइफ टू दीज इवेंट्स वंस अगेन. एंड आई स्वेर हम बोर हो गए थे ना घर पे बैठे बैठे. सो आई स्वेर इज अ वेरी कोलोकियल फेज विच आई थिंक एवरीबडी रिलेट्स टू. सो वी केम अप विद दिस आइडिया एंड my very favorite team from Chandigarh, KP Music and Sukhbir, and you know, so we worked together on this song. Iske kuch hi hafte pehle mera ek aur bhi song unhi ke sath aaya tha which Aslam has only directed, Neendra. But I think I Swear mera bahut favorite hai because isme ek bahut Spanish Latino flamenco vibe ko maine genre ko element ko use kiya hai is gaane mein, and I love playing the guitar and there's a lot of guitar elements in this song. Yeah, so that's what my journey was with I Swear. And then when I got to know that Aslam is directing the video, and then I got to know, Simba Nagpal is in the video, and then Ansh is there, and मैंने जो video देखा, so I swear, it's amazing, it's mind blowing. That's what I have to say about I Swear. Aslam, आपसे जानना चाहेंगे कैसे शुरुआत हुई, बिच्छू बानी इस जो second song, and it looks brilliant. Yeah, I'm very very happy with I Swear. Honestly speaking, I didn't think I'll be able to shoot it in one day with such good output, but hats off to the actors because main to piche tha, but these guys were in front. They have to look good. They were melting on set, literally they were melting. I mean, I'm realizing I'm getting those memories back again. And Simba to matlab aisa tha ki he's so fair ki usko dar lag raha tha ki kahin aisa na ho jaye ek shade bhi kam ho jaye mere screen ka, aur kam se kam nahi to 5 shade kam ho gaye the, 5 shade kam ho gaye. तो मेरे हिसाब से वो डबल पेमेंट नहीं मांगी उसने, वही बहुत बड़ी बात है. बट नो, ऑनेस्टली स्पीकिंग, हैट्स ऑफ टू देम बिकॉज दे पुल्ड इट ऑफ वेरी वेल. आई एम वेरी हैप्पी विद द आउटपुट. ऑनेस्टली स्पीकिंग, मैं अभी जब यहाँ से खड़े होकर वीडियो देख रहा था तो सच में ऐसा लग रहा था कि कोई फिल्म का गाना है. मतलब ये एक म्यूजिक वीडियो का गाना तो है ही, बट एक्चुअली इसका जो लुक लग रहा था और जो एक हीरोइज्म और जो एक हीरोइन की जैसे एक एंट्री होती है और वो सारी चीज़ें होती है, इट लुक लाइक अ फिल्म सॉन्ग. एंड शी हैज़ डन अ ब्रिलियंट जॉब इन सिंगिंग, नो डाउट अगेन. एंड इट्स वन ऑफ माई फेवरेट ट्रैक्स ऑल्सो. आई स्वेयर, आई एम नॉट लाइंग अबाउट, इट्स वन ऑफ माई फेवरेट ट्रैक्स. एंड इफ यू सी राइट नाउ, इंटरेस्टिंगली ऑन फेसबुक एंड ऑन इंस्टाग्राम ऑफ जी म्यूजिक, आई डोंट नो फॉर वॉट रीजन, बट इट्स डूइंग वेरी वेल. द व्यूज आर वेरी ऑफ द प्रोमो ऑफ जस्ट द टीजर आई सॉ, इट हैड अ लॉट ऑफ likes. Wow. And views on it, which generally is not the case. I know it's a very small thing, but you come to know from this little thing, you come to know that the song is really getting accepted. Yeah. And I'm just hoping that it really does well, keeping my fingers crossed. Yes. Yeah. Simba, yes. This is your first song, and I'm sure it's going to be special for you. Absolutely it is. What do you have to say about this? So मैं बोलना चाहूँगा कि सबसे पहले तो जब मैंने गाना सुना तो शिवानी जी की आवाज़ एकदम ही नेक्स्ट लेवल थी. एंड मुझे बहुत ही, एक्चुअली आई एम वेरी पैशनेट अबाउट म्यूज़िक, एंड बहुत कम गाने ऐसे होते हैं, मेरे को बहुत म्यूज़िक वीडियोज़ पहले ऑफर हुए हैं, बट मुझे कभी जो गाना दिल पे छू जाता है, आई ओनली परफॉर्म दैट. मैं वही करने की कोशिश करता हूँ. एंड आई स्वेयर वॉज द फर्स्ट सॉन्ग दैट आई कनेक्टेड विद, एंड आई बिलीव दैट द यूथ विल कनेक्ट टू इट. And I was like, absolutely, like this is one of those songs which I have always wanted to do. And finally, आज वो दिन आ गया है कि उसका लॉन्च हो रहा है. And I loved the song completely. And असलम भाई के साथ डायरेक्ट करने का मज़ा बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार था और बहुत ही कुछ उनसे सीखने को मिला. Not only about direction, not only about acting, he was always there to support us, but also, you know, about humanity, about how you you know, treat other people, how you treat your artists, how you treat everyone on the set. उन्होंने हमको तो बोला दैट वी वर मेल्टिंग, बट एट द सेम टाइम वो भी कहीं छाँव में नहीं बैठे थे, ही वॉज मेल्टिंग अलॉन्ग विद अस. एंड मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई भी
डायरेक्टर करते हैं ऑन अ नॉर्मल बेसिस एंड ही वाज लाइक ऑलवेज गिविंग इट हिज बेस्ट एंड ही वाज ऑलवेज इनटू द सॉन्ग. वो दिख रहा था जो बिलीफ उनका था, जो पैशन उनका था डायरेक्शन की तरफ, वो चीज़ दिख रही थी. एंड आई लव शूटिंग विद असलम भाई एंड आई लव शूटिंग फॉर शिवानी मैम. एंड एट द सेम टाइम अंश जी के साथ काम करके बहुत ही मज़ा आया. बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि यू नो कि अभी कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए. या अबाउट द केमिस्ट्री, इफ़ आई टॉक अबाउट हाउ पीपल से इट मोस्टली कि यू नो द केमिस्ट्री, हाउ द केमिस्ट्री इज़ लुकिंग, सो वो एक नेचुरल केमिस्ट्री आई थी. कभी भी ऐसा नहीं लगा दैट यू नो दैट शी इज़ फीलिंग ऑकवर्ड, कभी ऐसा नहीं लगा दैट आई एम फीलिंग ऑकवर्ड. इट वॉज़ वेरी नेचुरल, जो भी कुछ हुआ बहुत ही नेचुरल हुआ. भले ही एक्टिंग का वो केस हो, चाहे वो डायरेक्शन, एवरीथिंग वाज सो नेचुरल कि जो भी पर्दे पे दिख रहा है, इट्स ऑल, वी डिडंट एक्ट इट आउट, ओनली वी वर जस्ट ग्रूविंग ऑन द सॉन्ग. सो एब्सोल्युटली इट वाज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस एंड आई होप द सॉन्ग डज गुड. आई स्वेयर, आई स्वेयर. लेटर वी हैव टू सिंग पहली चीज़ तो आई स्वेयर कि मुझे सब लोगों को देख के इतना एक्साइटेड हो रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, आई स्वेयर. और इतना जैसा शिवानी जी ने बोला कि हम लोग आई स्वेयर तो दिन में बहुत बार बोलते हैं कि आई स्वेयर ये हो गया, आई स्वेयर वो, और ये बहुत कैची है ये वर्ड. जब मैंने पहली बार गाना सुना था तो नींद में भी मेरे दिमाग में वही चल रहा था, प्रैक्टिस करनी, आई स्वेयर तेरे न मैं प्यार हो गया. सो इट्स वेरी कैची एंड बहुत अच्छा लगा मुझे इन लोगों के साथ में काम करके, असलम के साथ, सिम्बा के साथ. और जैसे सिम्बा ने बोला कि कुछ भी ऑकवर्ड नहीं था, मुझे लगा था एक्टर, बिकॉज यू नेवर नो कभी किसी का यू नो कुछ लोग अपने बिहेव में अलग बिहेव करते हैं कुछ. सिम्बा का बहुत ही, इज़ वेरी डाउन टू अर्थ, बहुत ही इतनी धूप होने के बाद भी एकदम काम थे और बहुत प्यार से उन्होंने शूट किया, बहुत अच्छा रहा. और पहले भी मैंने बहुत सारे किए हैं गाने और भी बहुत सारी चीज़ें, बट एक चीज़ हमेशा होती है कि बहुत बार होता है कि हम लोग जब आर्टिस्ट काम करते हैं तो डायरेक्टर बहुत ही ज़्यादा चीज़ों में गुस्सा होने लगते हैं, कभी कुछ ये नहीं हो रहा वो नहीं, बट असलम तो इतने कूल थे पूरे सेट पे, इतने धूप होने के बाद भी मतलब एक कुछ भी प्रेशर ही नहीं था. हम लोगों को लगा था हमसे होगा या नहीं, बट असलम का ये था कि कर लो आप, जैसा हो रहा है अच्छे से करो, अच्छे से करो. सो बहुत अच्छा लग रहा है मुझे ये गाना करके. एंड शिवानी आपकी वॉइस बहुत ही प्यारी है, बहुत ही स्वीट, एक जो प्योर वॉइस जो होती है ना, पीसफुल वाली, वो शिवानी रियली बहुत प्यारी वॉइस है. थैंक यू एंड यू लुकिंग अमेजिंग. थैंक यू स्पेशली जो आपके दो अवतार्स हैं, आप प्रोडक्शन असिस्टेंट प्लेन जेन लुक एंड देन ड्रीमी लुक इनटू द ग्लैमर लुक एंड एवरीथिंग, सो द होल कॉन्सेप्ट स्टोरी, इट्स अ ब्यूटीफुल स्टोरी, दैट्स परफेक्ट जस्टिस टू माय सॉन्ग.